हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? बिल्कुल ठीक ठाक। आज मैं एक बहुत यूनिक इंटरनेशनल सुपरमार्केट में आई हूँ। यहाँ बहुत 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 यूनिक फ्रूट्स मिलते हैं। फ्रूट्स हर जगह से मिल जाते हैं, दरख्तों से, ग्रोसरी शॉप से, मार्केट से, आप कहीं से भी ले सकते हैं। बट यहाँ के जो फ्रूट्स हैं, इट्स वेरी यूनिक। शायद वो फ्रूट शायद मैंने टेस्ट किए हों, कुछ ना किए हों, आप लोगों ने खाए हों, मैंने ना खाए हों। तो आज एक मैं यूनिक सा चैलेंज करना चाहती हूँ, सिर्फ फ्रूट चैलेंज। मैंने कहा कि साथ आप लोगों को भी दिखा दूँ, और आज आप लोग मेरे साथ ज़रा फ्रूट, छोटी सी फ्रूट शॉपिंग भी कर लें। उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो के अंत तक देखिए। और मौसम चेक करें, क्या मौसम है आज, आखिरी। चलो मौसम देख के इसी खुशी में लेट्स गो इनसाइड। ये है ब्यूफोर्ड हाईवे फार्म मार्केट, so let's go। अच्छा, एंटर होते ही मेरी नज़र पड़ी है, ये है वाइट ड्रैगन फ्रूट और एक है येलो ड्रैगन फ्रूट। सो इट्स क्वाइट यूनिक, सो आई विल गेट वन ईच। सेम है बट ये येलो होगा अंदर से, ये वाइट होगा, बट बहुत मज़े के होते हैं। सो लेट्स ट्राई दिस। एक मुझे बहुत यूनिक लगा, क्वाइट गुड। एक ये लेते हैं, ये मैंने कभी नहीं देखा। सो लेट्स ट्राई। आई डोंट नो कौन से वाला अच्छा है, कुछ तो बहुत सॉफ्ट है और कुछ। I'll go with this one। ये जो मैंने अभी फ्रूट उठाया ना, ये बनाना, स्ट्रॉबेरी और पाइनएप्पल का ट्रॉपिकल एक मिक्सचर है। सो इट्स अ काइंड ऑफ मिक्सचर ऑफ एवरी सिंगल फ्रूट, सो दैट्स यूनिक समथिंग फॉर मी। सो लेट्स सी अभी दूसरी जगह पे क्या है। और ये है कोको, इससे चॉकलेट्स बनती है, आपको पता होगा, इसके बीज ट्राई करके करके तो वी नेक्स्ट। ये चॉकलेट का सीड है बेसिकली, चॉकलेट सीड। सो दैट्स वेरी यूनिक। काफ़ी ह्यूज मार्केट है ये सिर्फ फ्रूट सेक्शन है फिलहाल। अच्छा, इसको नहीं पता नाम क्या है, बट आई विल बाय दिस। लुक्स लाइक लीची, बट ये लीची नहीं है, कुछ और नस्ल है। ओके, अभी मैं दूसरी जगह पे आई हूँ। ये है पैशन फ्रूट, इसमें सीड्स होते हैं, वेरी सॉर, बहुत खट्टे खट्टे, सीधा अंदर से ऐसे होता है। सो आई एम गोइंग टू बाय दिस, आई लाइक दिस, सो आई विल बाय दिस वन। या और ये है लीची का ही भाई है, उसकी नस्ल का, लाइक वो है रमुतान। सो आई विल ट्राई दिस टू। लीची की तरह ही है, मैंने खा चुकी हूँ, सो इट्स क्वाइट यूनिक फॉर मी। और ये डिफरेंट कलर के चेरीज हैं, सो बहुत मज़े के मीठे होते हैं। सो लेट मी गेट दिस वन, सो आई गेट दिस वन चेरी। और ये मेरी नज़र पड़ी इस पे, सो काइंड ऑफ ये लुकाट है, तो देखिए। ओके, अभी मैं ले रही हूँ आलू बुखारे। ये है शुगर प्लम, सो आई वांट टू ट्राई दिस। ये हमारी की तरह नहीं है, डार्क डार्क से लाइट लाइट कर रखे हैं। सो लेट मी गेट समथिंग। ओके, इसको भी ले रही हूँ। मुझे नहीं पता है कैसे खाते हैं, क्या इनका टेस्ट है। सो आई जस्ट गेट थ्री। अभी मेरी नज़र पड़ी है लीचियों पे। फाइनली दिस इज द लीचीज। ये है 4.99 per pound, so I'll have some. Fresh orange juice, carrot, orange pineapple juice. सही है, नाइस। ये तो मेरा फेवरेट है, ऑल टाइम फेवरेट, बीटरूट। और मेरी इन आरूहों पे नज़र पड़ी, ये भी आरू ही हैं, डायनासोर प्लम्स। सो आई समथिंग यूनिक, लेट मी हैव सम। ओके, ये भी प्लम है, नॉट लुकाट बट प्लम टू। चलो लेट मी हैव सम, आई जस्ट टेक वन ट्राई के लिए। ये मैंने कभी ट्राई नहीं किया, इट्स कम्प्लीटली मंगोस्टैन, सो आई विल हैव सम। आई डोंट नो कौन सा अच्छा है, चलो कोई भी उठा लेते हैं। आई हैव सम टू हियर, सो आई हैव टेस्ट टू। कितने यूनिक से हैं। ये है पीच, यस आपने सही देखा, बिल्कुल दिस इज द डोनट पीच, कैन सी दैट, इट्स द डोनट पीच। सो मुझे बहुत पसंद है ये, सो आई विल हैव सम। या और दिस इज द, सॉरी, और ये है रेगुलर हमारे प्लम्स, आलू बुखारा जिसको हम बोलते हैं। काफी लोग हैं इधर, जल्दी जल्दी उठाओ। और अलग आलू बुखारा है। ओके, ये एक और सेक्शन है फ्रूट्स का। सी, यहाँ जूसेस भी हैं,
बट ये गोल्डन बेरीज मैंने कभी ट्राई नहीं किए, सो आई एम क्यूरियस ये कैसे होंगे। लुक्स गुड, सो आई विल हैव सम दिस। और ब्लूबेरी तो बनते हैं, माय फेवरेट ब्लूबेरीज। ये है पेपेलो मेलन, सो आई एम ट्राइंग दिस। आई डोंट नो कैसे हैं क्या है, बट आई वांट टू ट्राई दिस, सो लेट्स गो हैव दिस। और एक ये है टोमेटो की तरह, काफी स्वीट लग रहा है देखने में। अब आई डोंट नो, लगता तो बिल्कुल टमाटर है। अब आई डोंट नो क्या चीज है, सो लेट्स ट्राई दैट। वापस मैं उसी जगह पे आई हूँ, ये देखना है, इस चिकू की फैमिली में से बिलोंग करता है ये, सो आई एम गेटिंग दिस वन एज वेल। ओके, ये अभी मैं आई थी आप लोगों को बताने कि ये चॉकलेट का फ्रूट है, बट इससे मैं एक ले रही हूँ जस्ट टू ट्राई हाउ इट टेस्ट लाइक बाय इटसेल्फ, सो आई एम सो एक्साइटेड, सो लेट्स हैव दैट। तो अभी मैं आपको एक चीज दिखाने आई हूँ, एप्पल्स की एक किस्म नहीं 10 किस्में हैं, दिखाऊं? आ जाओ, ये देखो, लुक एट दैट। यहाँ से वहां तक, एंड तक जा जा, वो आंटी खड़ी वहां तक, इज दैट मच, इतनी सारी किस्में, ऊपर भी नीचे भी। एक पैक्ड है, रैप्ड, और एक बिल्कुल ओपन इन लोगों ने रखे हुए हैं। आप ये देखिए, आई टोल्ड यू गाइस, ये जगह एक किस्म की 10 चीजें मिलेंगी आपको इधर। और ये देखिए चिली सेक्शन, हाँ ये सब चिलीज हैं, जलापेनो, पेपर, ये देखें, ये पूरा सेक्शन है चिलीज का। लुक एट दैट, ये तो बहुत बहुत स्पाइसी वाली है, हैबानेरो। और ये भी देखें, हम हमेशा थाई चिली यूज करते हैं, इसको स्पाइसी होती हैं ज़्यादा रेगुलर चिली से, वो वाली सिर्फ आधी यूज करते हैं क्योंकि बहुत स्पाइसी होती हैं। ये बनाना पेपर, तो ये मिक्स पेपर्स, mini sweet peppers, this kind of taste like sweet, is not that spicy। अभी मेरी नज़र पड़ी इस चीज़ पे, ये दुनिया इसकी वर्ल्ड मोस्ट स्पाइसियस्ट वाली मिर्ची, बहुत चिला किया दैट। ये इतनी स्पाइसी होगी ना, होए इसको खा के तो बस फिर भूल जाओ सब कुछ काम नहीं आएगा। और ये देख सकते हैं, ओह सॉरी, ये आप देख सकते हैं दुनिया की सबसे छोटी स्पाइसेस, लुक एट दैट, इतनी छोटी हैं, यहाँ हर चीज़ मिल जाएगी, सो मैनी थिंग्स है। टमाटर भी बहुत किस्म के हैं, और इधर दुनिया के हर तरह के कद्दू हैं, यू कैन सी दैट, ये भी कद्दू है। वाओ लुक एट दैट, ये भी कद्दू है, ये भी कद्दू है, ये भी, ये देखिए, ये भी स्क्वाश, एंड दिस वन एज वेल, ये भी उसका मीनिंग वो है। और ये आई वांट टू बाय दिस, कैक्टस के ऊपर निकलता है प्रिकली पेयर, सो आई वांट टू ट्राई ये कैसा होता है। ओए एक्साइटेड। ओके, अब मैं ये वाला भी ले रही हूँ, ठीक है, दिस वन, ये भी पेड़ की तरह है बट काइंड ऑफ जंगली पेड़ यू कैन से, और इसके ऊपर निकलता है, इसके ऊपर निकलता है, और ये बिल्कुल भी नहीं लग रहा। तो आई वांट टू ट्राई दिस टू। और ये देखें, ये सब मशरूम्स का सेक्शन है भाई, यहाँ तो सीन ही कुछ अलग है, हर तरह के मशरूम्स हैं यहाँ पे, सी दैट, इट्स टू डेलिकेट, देखें, यू कैन ईट कुक, कुछ जंगली मशरूम्स भी हैं और दूसरे भी हैं, डिफरेंट डिफरेंट किस्म के, सी दैट, ये सब मशरूम्स का सेक्शन है, ऑल मशरूम्स। और ये वाले बहुत मज़े के होते हैं, मैंने ट्राई किए हैं ऑलरेडी, नूडल्स के अंदर इज़ वेरी गुड, चीवी चीवी से बड़े मज़े के होते हैं, ये ऊपर भी वही सेम है। प्याज चेक करो भाई, लुक एट दैट, मेरे हाथ जितना, इतना बड़ा, ह्यूज, ये इतने बड़े नहीं है, नहीं ये बड़े हैं, ये देखें, वाह लुक एट दैट, इंक्लूडिंग ये भी वाइट, माय बैड, वाइट वाले हर जगह नहीं होते, तो ये वाले और ये रेड वाले होते हैं, बट दिस वन समथिंग यूनिक। और ये फ्रेश टोफूज रखे हुए हैं बना के, सोयाबीन के टोफूज, सो यू कैन ईट, बस ये भी है टोफूज।
उनका मिल्क भी अवेलेबल है इनके पास। और ये देखिए, ये टर्मरिक वाली जिंजर, get that, which I'm getting this one too। ये बहुत इनके फ़ायदे होते हैं। और ये वही सेम मूंगफलियाँ और ये व्हीट ग्रास, इसके बहुत फ़ायदे होते हैं। सी दैट, इसका जूस बनता है, तो लोग ख़रीदते हैं, इसको परचेज करते हैं। kind of wheat, yeah, ये पड़े हुए हैं। So they sell to like $3-4 per pound। आलू चेक करें, छोटे आलू, वाइट पोटैटो, ये है रेड स्मॉल, और ये है पर्पल। लुक एट दैट, पर्पल पर्पल आलू, इमेजिन कितना मज़े के होंगे इसका टेस्ट। और ये फिंगर वाला है, लाइक फिंगर फ्लिक्स। लुक एट दैट, वेरी नाइस। ओके, वहाँ से निकल के ये आप देख सकते हैं, हिस्पैनिक सेक्शन है। अब मैं हर सेक्शन में नहीं जा सकती, इट्स क्वाइट बिग, इट्स क्वाइट ह्यूज, बट आई ट्राई माय बेस्ट जहाँ मैं डिस्कवर कर सकूँ। और मेरे राइट साइड पे बिल्कुल फिश मार्केट है, लाइक लाइव फिश, लॉबस्टर, हर जगह हर चीज़ मिल जाएगी। और ये ब्राज़ीलियन है, ये ब्राज़ीलियन सेक्शन है, दिस वन। और यहाँ लाइक ब्राज़ीलियन से लेके हर चीज़ आपको मिल जाएगी। और इट्स क्वाइट क्राउडेड एज वेल। अभी मैं आई हुई हूँ जमैकन सेक्शन में। सो ये सब चीज़ें जमैका से इन लोगों ने इम्पोर्ट की हुई हैं, चिप्स एंड ऑल दैट। अच्छा, अभी मैं जर्मन में आ गई हूँ। चलो भाई, जर्मनी में क्या है हमारे लिए। वाओ, सॉस वगैरह, कॉफ़ी, ये हर जगह नहीं मिलते हैं मैंने इसके। ओह दैट्स गुड, लुक्स गुड। कितने मज़े का लग रहा है। वाओ, ये चेक करें, वाओ आई लव बिस्किट्स, आई लव स्वीट, बट उफ, देखने में कितने मज़े के लग रहे हैं। इवन कोकोनट बाउंटी के भी हैं। और ये सब इनके बिस्किट्स वगैरह कुछ, कितनी सारी वैरायटीज़ हैं इधर, इंसान तो पागल हो जाएगा यार, मुझ जैसी तो स्पेशली। उफ, ये मैंने खाई है, इट्स वेरी गुड, इट्स क्वाइट स्वीट। ओ, यहाँ के प्रिंस बिस्किट पाकिस्तान में होता है ना प्रिंस बिस्किट, यहाँ के हैं जर्मन प्रिंस बिस्किट। ऐसी कुछ जो जो चीज़ों का मुझे पता है, I'm telling you guys, ऐसी बहुत सी चीज़ें which I'm not even aware, but और ये इनके हलवे होते हैं, I know that, sesame हलवा with pistachio, सीड्स वगैरह, nuts, उनके केक्स। That's nice, जो डायबिटिक पेशेंट्स है वो यहाँ से अपने लिए कुछ ले सकते हैं। So everything is sugar free only in this section। और ये कैंडी, और ये लिखा हुआ है कौन कौन से मुल्कों से आई है, यूक्रेन से, पोलैंड से। दैट्स नाइस। दैट, उफ, जालिम कातिल वाली चॉकलेट लग रही है तो बहुत मज़े की। और ये डार्क चॉकलेट 100% श्योर, या। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लग रही हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के साथ ही शेयर करने के लिए आई हूँ। आई होप आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। और क्या क्या चीज़ें हैं इधर, इंसान पागल हो जाए, मुझ जैसे तो ज़्यादा ही पागल हो जाए। लाइक आई लव स्वीट्स, बट अभी तो मैंने बहुत कंट्रोल किया हुआ अपने आप को, दिल है सब कुछ उठा लूँ मैं, बट जिस चीज़ के लिए मैं आई हूँ वो चीज़ तो मस्त है। यहाँ की लस्सी बहुत मज़े की होती है, बटर मिल्क। सो आए आपको लेके चलते हैं। अभी मैं एक और सेक्शन में आई हूँ विच इज़ ईस्टर्न यूरोपियन सेक्शन है। ये सब यूरोप से रिलेटेड चीज़ें हैं इधर। Look at that, सब ड्राई पाउडर्स एंड ऑल दैट। और यहाँ टीज भी हैं काफ़ी, उसकी भी काफ़ी वैरायटीज़ हैं, नाइस। और डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में है। सो अनलेस यू हैव टाइम, सो आप गूगल करके ट्रांसलेट कर सकते हैं कौन क्या क्या है, कोई क्या चीज़ है। ये देखिए, वॉलनट ऑयल,
और इसी शॉप में इनकी चीज़ की भी वो है, लोग चीज़ लें, बटर, इनके खुद के मुल्क के। ये देखिए, look at that, wow, that's nice. It's a cheese, I believe, yeah. चीज़ भी हो सकता है, but looks like cheese is, I don't think it's butter. Yeah. ये बटर मैं यूज़ कर चुकी हूँ, इतने रिच, इतने अच्छे होते हैं ना ये बटर सारे। मैं यहाँ से ले चुकी हूँ बटर, जैसे कि अमीश, जेमर्स फार्म के, और इसमें 2-3 बटर मुझे बहुत पसंद है। ये वाले समथिंग यूनिक, ये हर तरह के मिल जाएंगे आपको, हर मुल्क के। Look at that, कुछ तो बहुत ही डिफरेंट लैंग्वेज में, कुछ सॉल्टेड है, कुछ अनसॉल्टेड है। और अमीश वाले इज अ कंट्री टाउन, लाइक जो देसी नहीं होते, नॉट देसी, जो गांव वाले अमीश यहाँ के जो है ना, स्वीट पिप बटर, वो बहुत अच्छा बनाते हैं। उनकी लस्सी भी बहुत मज़े की होती है। चलो इस सेक्शन से निकलते हैं, अब दूसरी जगह पे जाते हैं। ये देखिए, मेरे बिल्कुल इस साइड पे बटर और इस साइड पे दूसरी चीज़ें हैं। ये इनकी आई डोंट नो कौन सा वो है, बट ये सारे शैम्पू, सॉप्स वगैरह जो यूजुअली आपको दूसरी दुकान में नहीं मिलेंगे, जैसे हर जगह नहीं मिलता, बहुत कम शॉप्स पे मिलता है। ओह, लुक्स नाइस। और इनकी खुद की बेकरी भी है, सो दे बेक टू, दैट द कुकीज हो गया। देखिए, ऑरेंज फ्लेवर, ये मज़े के लग रहे हैं, ब्लूबेरी। ओके, ये अमेरिकन सेक्शन है, वो भी अमेरिकन है, ये सब लाइन में अमेरिकन है, वो ईस्टर्न यूरोपियन, वो भी यूरोपियन, और ये वाला है वेस्टर्न यूरोपियन। सो लेट्स गो हियर। ये सब ऑयल्स हैं, और इस साइड पे क्रीम, चीज़ जो यूज़ करते हैं। मैं सिर्फ एक चीज़ के लिए इधर आई हूँ, सिर्फ एक चीज़, क्या हो सकती है सोचें। तो फ्रेंच कैंडीज, फ्रेंच चॉकलेट्स, इनके लिए मुझे लेनी नहीं है, बट मुझे हमेशा खुशी होती है मैं इस सेक्शन में आऊँ, खड़ी हो जाऊँ, मज़े से देखूँ चीज़ें, क्योंकि हर जगह नहीं मिलता ये वाला। जैसे डेयरी मिल्क फिंगर्स, मिल्क बार, देखें, स्प्रेड्स $8 का है, और ये कोको, डेयरी मिल्क का स्प्रेड, ये सब इनके बिस्किट्स वगैरह, सिरप्स, लुक्स गुड, यम। ये वाली चीज़ें, ये बिस्किट्स मुझे बहुत पसंद है, उमा, वेरी नाइस। तो ये जब भी मैं आती है हमेशा लेती हूँ। मैंने कहा अभी नहीं है, अच्छा मेरी नज़र पड़ गई तो मैंने उठा ली। तो आई एम गेटिंग दिस वन, और एक ये वाला बटर मिल्क, आई लाइक दिस वन टू। और ये देखें, सब जूसेस, बचपन की यादें हैं इससे। वेरी नाइस, इंक्लूडिंग विमटो भी। अभी मैं इनके दूसरे बेकरी वाले सेक्शन में आई हूँ, पहले मैं वहाँ थी, वहाँ से मैंने आप लोगों को दिखाया, फिर मैं वहाँ गई, वहाँ से मैंने अपने बिस्किट्स उठाया, मैं इधर आ गई। ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी फिलहाल अब तक तो। बट ये देखिए, लुक एट दैट, सब इनकी पेस्ट्रीज, रशियन पेस्ट्रीज, लुक सो गुड। जो केक लवर है मेरी तरह, दे विल नो। ये देखिए, सो मुझे चाहिए लस्सी, आई केम हियर फॉर लस्सी। यहाँ हर तरह की आपको लस्सी मिल जाएगी। ये देखिए, सब सेक्शन लस्सियों का है, अमीश एंड ऑल दैट, फार्मर चीज। मैं जब भी आती, 2-3 लस्सियाँ तो मस्ट है मेरे लिए यहाँ से लेना। एक ये, दिस वन, ये बेक्ड होती है, इनका काफ़ी थिक और स्ट्रॉन्ग वो होता है। दिस वन, मैं साइड इसको यहाँ रख देती हूँ, ओके। और एक, तो वो जो पहले उठाई थी वो भी बेक्ड है, ये भी बेक्ड है, सो आई विल गेट दिस वन, ये ज़्यादा मज़े की लग रही है मुझे।
इस पर $4 की है ये। एक ये लेनी मैंने, और एक और, आई होप वो मुझे नज़र आ जाए, आप लोगों को नज़र आ रही है? ये वाली नहीं, अमीश की भी है। आई टोल्ड यू गाइस, ये लोग अपने वो भी देते हैं, वो भी होता है। और ये बोली फ्रेश बना के रखते हैं। मुझे ये अच्छी लगी, आई एम गेटिंग दिस वन। ग्रीक भी थी, ये भी थी, मेरी दुकान में सब ले लूं, बट मुझे इसमें 2-3 चाहिए, और सबकी प्राइसेस आर डिफरेंट, क्वाइट डिफरेंट, इट्स नॉट द सेम। अब देखें, और साइड पे सारी ये बोली पड़ी हुई है, कर्ड, पनीर, यू कैन से नॉट पनीर, लाइक वो है या पिटा चीज। ओके, वो सेक्शन खत्म करके फिर सारे टर्किश इनके बेकरीज के स्टफ है इधर, ये मजे का है। साइड पे इनके आइसक्रीम्स, फेयर रोचर की आइसक्रीम, कभी देखी है आप लोगों ने? नहीं ना, ये देखो, look at that, something unique, मजे की लग रही है। पेस्ट्रीज ये बड़ी मजे की होती है, this one is pretty good। I mean इनका मिनी वेजी पिज्जा, वैरायटीज हैं, even including they have baklava as well। अभी हमने यूरोपियन वाला सेक्शन खत्म कर दिया है, और अभी हम कहाँ आए हैं? अभी वी आर इन इंडिया। सो देखो, हम अमेरिका से इंडिया भी पहुंच गए। चल आपको इंडिया घुमाती हूँ, लेट्स गो। ये सैंपल करवा रही है चीज, और ये सब नूडल्स का सेक्शन है, विच इज हर तरह के नूडल्स मिलेंगे। इफ यू गाइस आर नूडल लवर लाइक मी, आई प्रेफर दिस वन, ये बहुत मजे के होते हैं। ये देखिए, यू जस्ट नेम इट, हर तरह के आपको मिल जाएंगे इधर। और ये वाले तो बहुत स्पाइसी होते हैं, ये बहुत मजे के भी होते हैं, तो स्पाइसी और मजे के दोनों। ये वाले मैंने ट्राई किए हुए हैं, हर्बनेरो लाइम, इट्स क्वाइट गुड। ये वाले तो गलती से भी ना खाओ, इट्स टू स्पाइसी, बट इट्स गुड एट सेम टाइम। इसमें एक नूडल्स मिलते हैं मम्मा वाले, वो बहुत मजे के हैं, देयर यू गो। ये इसमें टॉमियम वाले बहुत मजे के होते हैं, आई रियली लाइक दैट। इसमें चिकन के भी हैं, दूसरे भी इंस्टेंट भी हैं, बट टॉमियम वाले, here you go, this one, shrimp instant noodles, ये भी बहुत अच्छे हैं। और ये क्रीमी वाले भी हैं, और प्लेन भी हैं, दूसरे भी हैं। तो अभी मैं जा रही हूँ इंडिया, लेट्स गो इंडिया। ये देखिए, सब चीज़ें मिल जाएंगी आपको इंडिया की। ओके, इंडिया में वही ऑयल्स, वेजिटेबल्स, सॉरी नॉट वेजिटेबल, सब कुछ जो हर देसी शॉप में चीज़ें मिलती हैं, वो सब आपको यहाँ मिल जाएगा। चलो अब हम इंडिया से निकल के कहीं और चलते हैं। Look at that. इंक्लूडिंग ये मसाला भी नाइस। ओके, मैंने ये वाले लिए, सोमतम वाले, और एक है रोस्टेड फिश लेस के। तो बस अभी मैं फिलीपींस में आई हूँ, यहाँ से जो मुझे अच्छा लगा मैं देख रही हूँ, यहाँ के शैम्पूस चेक करें बस। ओके, ये नज़र पड़ी मेरी स्पाइसी लॉबस्टर लेस, आई डोंट नो क्या, गोस्ट पेपर, आई वांट टू ट्राई दैट, दैट लुक्स गुड। एक्स्ट्रा सॉफ्ट क्रीम, इटालियन मीट। मुझे एक मिलता है थाई वाला, मुंह नम करने वाला, मुझे वो चाहिए, वो मुझे मिल जाए ना? आपको नज़र आ रहा है तो मुझे प्लीज़ बताएं। ओह हियर यू गो, दिस वन इज द बेस्ट। नमिंग, नमिंग का भी है, रोस्टेड क्यूमन सॉल्ट, टेक दिस वन, मुझे बहुत पसंद है, नम एंड स्पाइसी वाला। और ये तो मैंने आप लोगों को पहले दिखा दिया है, और ये वाला भी सेम ही है, या shrimp tom yum hot pot, I want to try that। और ये आ गया चाइनीज में भी वही सब नूडल्स, उनकी कैंडीज, मैं आपको ज़्यादा डिटेल में दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। देखें, ये सब नूडल्स हैं इनके, वही श्रिम्प वाले ममास के।
यहाँ काफ़ी वैरायटीज़ हैं चिप्स की, इट्स वेरी गुड सिलेक्शन। तो अभी ये चाइनीज़ चाइनीज़ अब मैं कोरियन में जा रही हूँ। कोरियन, ऑल द ब्रांड्स कोरियन सही है, इतना वो नहीं है। अब मैं यहाँ से निकल के मुझे थाई शॉप पे जाना है, जिसके लिए मैं आप लोगों को दिखाने आई हूँ। Look at that. Thailand के shampoos are the best. The sauce, Thai tea, everything. मैंने एक दफ़ा थाई टी बनाई थी, उसके लिए मुझे ये चाहिए था, मेरे पास नहीं था। So I'll take this one now. इसमें डालो, it's kind of drain हो जाता है, so that's good. थाई का बस ये सब, ये सेम चीज़ें और ये सॉस वगैरह ये तो हर जगह से मिल जाते हैं। So it's nothing as special. जैसे कोरियन शॉप हो गए, ये हो गया। चलो मैं वीडियो करती हूँ ख़त्म। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आई होप आज आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इट्स काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग चीज़ थी, बट मैंने आप लोगों के लिए किया। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रूट्स का पूरा आपको डिटेल में बताऊँगी, इसका फ्लेवर कैसा है, इसका टेस्ट कैसा है, each and everything. So you have to wait for the next video. So stay tuned for my next video. So bye.